हेलो गाइस, चलो चलते हैं फर्स्ट कंप्लेंट पे। कस्टमर ने बुलाया, उन्होंने बताया कि हमारी फ्रिज कूलिंग नहीं कर रही, तो चलिए चलते हैं, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। मिलते हैं आपको वीडियो पर। तो हेलो गाइस, ये वही फ्रिज है जिस कस्टमर की हम बात कर रहे थे, हम आ चुके हैं। इसमें लीकेज की प्रॉब्लम थी। इसमें लीकेज बनाने के बाद अब ये वैक्यूम हो रहा है। वैक्यूम हो जाने के बाद इसमें गैस डाल देंगे हम और इसको रेडी कर देंगे। कस्टमर भी बहुत खुश है। और ये हमारे जुनेद भाई ज़्यादा दांत नहीं पोड़ते रहते हैं। आलू खाइएगा, खा लीजिए। तो इसी के साथ बने रहिए, लाइक करिए, फॉलो करिए, सब्सक्राइब करिए और आपको आगे जानकारी मिलती रहेगी।